कफ्ड का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। कफ्ड जो है कफ का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि कफ की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है कफ्ड। कफ का मतलब होता है खांसना, ध्वनि निकालना। ध्वनि निकालने का मतलब होता है कि किसी तरीके की आवाज़ करना, जैसे इस तरीके की आवाज़ करना, इस तरीके की आवाज़ करना, या खखारना, कह डालना या कह देना को कफ कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैथ्यू ने खांसकर अपना गला साफ किया, तो आप कहेंगे मैथ्यू कफ्ड एंड क्लियर्ड हिज थ्रोट। मैथ्यू कफ्ड एंड क्लियर्ड हिज थ्रोट। या अगर आप ये कहना चाहें कि वह पूरी रात खांसती रही, तो आप कहेंगे शी कफ्ड द होल नाइट। शी कफ्ड द होल नाइट। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।